हेलो गाइस, तो आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं प्रेस्टीज का मिक्सर ग्राइंडर, जिसे हम लोग बाहुबली के नाम से जानते हैं। इसका मॉडल नंबर है स्टेलो 500V2। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर में क्या मटेरियल है गाइस। चलिए, तो मैं इसका डब्बा को अनबॉक्सिंग करके रखा था। अब इसमें देखते हैं क्या चीज़ है। तो ये मैंने डब्बा को खोल लिया है, देखते हैं क्या है। तो ये रहा अपना मिक्सर ग्राइंडर का बॉक्स बाहर कर दिए, और ये बॉक्स को भी बाहर कर दिए, और ये बॉक्स को मैं फेंक दिया। ये रहा अपना क्यूट सा मिक्सर ग्राइंडर, देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा कलर में है। तो ये निकल गया अपना मिक्सर ग्राइंडर। ये है प्रेस्टीज का, बड़ा ही सुंदर कलर है। पिंक कलर में है। ये रही इसकी मसाला पीसने वाली जार, और इसके साथ 2 जार एक्स्ट्रा आती है। ये जार की कैप। ये रहा सूखा मसाला पीसने वाला जार, देख सकते हैं। और ये रहा अपना मिल्क शेक या फिर मिल्क प्रोटीन, कुछ भी गीला चीज़ बनाने वाला जार, सबसे बड़ा जार। ये रहा इसका ढक्कन। ये रहा इसका ढक्कन, और ये रहा इसका ढक्कन। तो चलिए इस मिक्सर को चेक करते हैं कैसी साउंड है। साइलेंस मिक्सर है ये, 0% साउंड वाला। तो चलिए टेस्ट करते हैं इसको। और इसके साथ 3 पिन प्लग आता है, जिससे कि ये शॉक प्रूफ बन जाता है। तो देख सकते हैं हम इसमें प्लग लगा चुके हैं इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में। और ये देखिए मैंने ऑन किया इसको। ये हुआ पैनल 3 फेज से, 2 फेज, फर्स्ट फेज ऑफ। अब इसमें छोटा वाला जार लगा करके टेस्ट करते हैं। लेकिन ये खाली जार है, तो ये अभी आवाज़ जरूर करेगा। देख सकते हैं, ये रही इसकी आवाज़। बहुत ही साइलेंट वर्क करता है ये। अब बड़ा जार लगा करके टेस्ट करते हैं, सूखा मसाला वाला। ये ग्राइंड करने के लिए दिया गया है। ये पी साइड, इससे ग्राइंड होता है मसाला और इससे मिक्स होता है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, बुरा लगा हो तो डिसलाइक करें। दोनों ही केस में चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।